हेलो एवरीवन। बच्चों, अब हम आपको सिखा रहे हैं फोनिक साउंड ऑफ आई, यानी कि आई वावल की साउंड सिखा रहे हैं हम आपको। तो बच्चों, सबसे पहले आता है हमारा आई एन। आई एन को क्या बोलते हैं हम? इन। आई एन को क्या बोलते हैं हम? इन। तो आई एन, इन में अगर हम बी ऐड कर देते हैं तो बच्चों ये क्या बनता है हमारा? बी आई एन, बिन। बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई एन में अगर हम सी एच ऐड कर देते हैं तो बच्चों सी एच आई एन क्या बनता है हमारा? चिन। अब बच्चों नेक्स्ट आई एन आता है, नेक्स्ट आई एन में अगर हम एफ ऐड कर देंगे तो क्या बन गया बच्चों? ये हमारा फिन। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई एन, इनमें अगर हम पी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बन गया? ये हमारा पी आई एन, पिन। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई एन में, इनमें अगर हम एस ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बन गया? ये हमारा एस आई एन, सिन। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई एन, इनमें अगर हम टी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बन गया? ये हमारा टी आई एन, टिन। अब बच्चों नीचे चलते हैं, नीचे नेक्स्ट आता है आई पी। आई पी को क्या बोलते हैं? इप। तो बच्चों ये आई पी इप है, अगर हम इसमें डी ऐड कर देते हैं तो ये बच्चों क्या बन गया हमारा? डी आई पी, डिप। अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई पी में अगर हम एच ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बन गया? ये हमारा एच आई पी, हिप। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट में अगर हम एल ऐड कर देते हैं तो बच्चों ये क्या बन गया हमारा? एल आई पी, लिप। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट में अगर हम एन ऐड कर देते हैं तो क्या बनता है बच्चों? हमारा एन आई पी, निप। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट में अगर हम आर ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा आर आई पी, रिप। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई पी में अगर हम एस ऐड कर देते हैं तो क्या बनता है बच्चों? ये हमारा एस आई पी, सिप। अब चलते हैं बच्चों दूसरे पेज की तरफ। तो दूसरे पेज पर है हमारा आई टी। आई टी को क्या बोलेंगे बच्चों हम? इट। तो आई टी इट है, अगर हम इसमें बी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा बी आई टी, बिट। बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई टी में अगर हम एफ ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा? ये एफ आई टी, फिट। अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई टी में अगर हम एच ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा एच आई टी, हिट। बच्चों नेक्स्ट आता है आई टी, अगर हम इसमें आई टी में के एन ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा नेट। अब नेक्स्ट आता है बच्चों, नेक्स्ट आई टी में अगर हम एल ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? एल आई टी, लिट। अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई टी में अगर हम पी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा पी आई टी, पिट। अब नीचे चलते हैं बच्चों, नीचे क्या है हमारा? आई डबल एल। आई डबल एल को क्या बोलते हैं हम? इल। क्या बोलते हैं आई एल को? इल। तो बच्चों आई डबल एल में अगर हम डी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? डी आई डबल एल, डिल। और नेक्स्ट आता है हमारा, नेक्स्ट आई एल में अगर हम एफ ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा एफ आई डबल एल, फिल। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई डबल एल में अगर हम जी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा जी आई डबल एल, गिल। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई डबल एल में अगर हम एच ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा एच आई डबल एल, हिल। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई डबल एल में अगर हम के ऐड कर देते हैं तो क्या बनता है बच्चों? ये हमारा के आई डबल एल, किल। अब बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आई डबल एल में अगर हम एम ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है? ये हमारा एम आई डबल एल, मिल। तो अभी के लिए बच्चों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको नेक्स्ट चीज सिखाएंगे। थैंक यू।